दोस्तों सबसे पहले ये चेक करें और ये भी चेक करें। अब इस तरह से फ़नी साउंड आपने जितनी फ़नी वीडियोस होगी या कॉमेडी वीडियोस होगी उसमें आपने ज़रूर सुने होंगे। अगर आपका भी चैनल फ़नी या कॉमेडी चैनल है, उसमें अगर ऐसे फ़नी साउंड यूज़ करना कि आप अपनी वीडियोस को और भी फ़नी करना चाहते हो पर आपको ऐसे साउंड मिल नहीं रहे, तो आज इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ ऐसे साउंड आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें आपको कॉपीराइट भी नहीं आएगा। तो बस वीडियो को बस कंप्लीट वॉच करें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब ऐसे फ़नी साउंड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो आपको यहाँ है यहाँ पे गूगल पे और यहाँ पे आपको सर्च करना है माय स्टैंड्स। ठीक है, इसका नाम भी आपको स्क्रीन पे आ रहा होगा और ये आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको ये वाली वेबसाइट मिलेगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली वेबसाइट। ठीक है, इसी वेबसाइट को ओपन कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह सा इंटरफेस होगा, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे साउंड। ठीक है, अगर इसको सुनना होगा तो इसी पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी जितने वायरल साउंड होते हैं, जहाँ पे भी आपने जितनी फनी या कॉमेडी वीडियोस आपने देखी होंगी उसमें जितने भी साउंड यूज होते हैं तो वो भी इस वेबसाइट से यानी कि डाउनलोड करते हैं। आप यहाँ पे देखिए चेक करें। अब यहाँ पे अगर और भी यानी कि देखना चाहते हैं तो यहाँ पे 3 लाइन पे आप जाए हैं और यहाँ पे आपको आ जाना है। यहाँ पे जैसे इधर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कैटेगरी मिलेगी। वायरल हो गया, यहाँ पे जैसे वायरल हो गया, टिकटॉक हो गया, जिस यानी कि गेमिंग के हिसाब से फनीज हो गया, जो भी मूवीज हो गया, जिसके बारे में आपको चाहिए उसी पे आपको क्लिक कर देना। जैसे मैं वायरल पे क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पे जितने वायरल हो गए वो मेरे पास साउंड आ चुके हैं यहाँ पे। जैसे आप इसको थोड़ा सा सुनिए। अब यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपको कोई भी साउंड मिल नहीं रहा तो यहाँ पे सर्च बॉक्स में आ जाएंगे, तो यहाँ से आपको वो भी साउंड भी आप सर्च कर सकते हैं जो भी आपने सुना होगा। अगर आप वो अपनी रील्स में यूज़ करना चाहते हैं, सिंपल उसको सर्च करेंगे तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, अब इसको डाउनलोड कैसे करना है, तो यहाँ पे इधर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, इसी पे क्लिक करेंगे। अब इस तरह से इंटरफेस होगा, नीचे थोड़ा सा आ जाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा एक डाउनलोड MP3, इसी पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है और ये आपका यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये गैलरी में आ जाएगा। ठीक है, फाइल में अब ये देख सकते हो ये हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब इसको हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए कोई भी अपना एडिटिंग ऐप यूज़ कर देना है। अब इसको बाद यहाँ से जो भी आपकी फ़नी वीडियोस है उसी को आप सिलेक्ट कर देना है। जैसे मैं एक अपनी वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे जैसे सिंपल ये अगर मेरी ये वीडियो है जहाँ पे ऐसा कोई मोमेंट आ रहा है फ़नी जहाँ पे, तो वहाँ पे मैं एक फ़नी साउंड यूज़ करूँगा। ओके, इस पे यहाँ पे मैं देख सकते ऑडियो पे आ जाऊँगा, म्यूज़िक पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे आ जाऊँगा। ये रहा हमारा म्यूज़िक, प्लस पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हम जहाँ पे हमारा ऐसा मोमेंट आ रहा है जहाँ पे फ़नी साउंड की ज़रूरत है वहाँ पे हमें लगा देना है। ठीक है, और ये मेरी फर्स्ट इंस्टाग्राम पर। अब यहाँ पे इस तरह से इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, बाकी आपको ये कैसी वीडियोस लगी कमेंट कर दें। बाकी नेक्स्ट वीडियोस किस टॉपिक पे जाइए वो भी कमेंट कर दें। तो हमें इजाज़त दें, किसी एक नई वीडियोस मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। प्यारे पाकिस्तानियों।